जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल धाकड़ कॉम्बो क्लासेस में। दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के रीशेड्यूल को लेकर जहां लगातार छात्र अपनी बातों को आरआरबी तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, काफी मुद्दतों के बाद दोस्तों अब ऐसा लगने लगा है कि आरआरबी के पास हमारी बात पहुंच रही है। अभी हाल ही में आरआरबी कोलकाता से एक नोटिस आया है, जिसमें दोस्तों उन्होंने जो हमारी समस्या है उनको लेकर एक बात कही है। क्या दोस्तों उनके नोटिस में कहा गया है, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। उन्होंने दोस्तों ये कहा है कि आपके सेंटर पर और आपकी लैब में यदि किसी छात्र को कोई समस्या होती है तो उन्हें इन्विजिलेटरों को अपनी समस्याओं को बताना है, वही उनका निराकरण करेंगे। और यदि इन्विजिलेटर उनकी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाते तो वो अपनी समस्या वहां पर जो रेलवे के अधिकारी लोग हैं उनको बताएं, तो वो उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे। सेंटर से निकलने के बाद अपनी समस्याओं को बताने का कोई मतलब नहीं है, ये कहा है अभी हाल ही में आरआरबी कोलकाता ने ट्वीट करके। दोस्तों, बात क्लियर हो रही है। तो आरआरबी कोलकाता ने अभी हाल ही में ये क्लियरली कहा है कि पेपर के सेंटर से निकलने के बाद अपनी समस्याओं को किसी को भी बताने का कोई मतलब नहीं है। अब थोड़ा सा हम इस वाली बात पे चलते हैं कि जब हम सेंटर में थे और हमने अपनी बातें वहां पर बताना चाहिए तो उन्होंने ये कहा था कि आपको जो करना है आप बाहर जाकर करिए, यहाँ पर एक बार एग्जाम हो गया, इसके बाद हम कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों, ये सारी चीजों को देखते हुए एक बात तो समझ में आ गई है कि हमारी जो दरखास्त है वो आरआरबी तक पहुंच रही है। अब हमें क्या करना है इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। हमें जो हमारे साथ हुआ है उसके बारे में ही बताना है। कई छात्र इसमें हमारे विरोध में चल रहे हैं, जिनका ये कहना है तुम इस परीक्षा को लेट करवाना चाह रहे हो, तुम ऐसा कर रहे हो, तुम वैसा कर रहे हो, तुम लोगों को भड़का रहे हो, तुम मिसगाइड कर रहे हो। तो दोस्तों, आपको समझना चाहिए कि हम आपको मिसगाइड नहीं कर रहे। जब सीबीटी वन हुआ था ना, जब सीबीटी वन, तब आप ही लोग थे जो कहने लगे थे कि नहीं सर, हम धरना देंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, फलाना करेंगे, ठिकाना करेंगे। उस टाइम पे आपके बड़े बड़े सरों ने आपकी मदद कर दी, तो आप लोगों को वो वाली चीज बहुत अच्छी लगी। यदि उस टाइम पे आप लोगों की यदि मदद नहीं की जाती ना तो आज आप यहाँ तक नहीं आते। ठीक है, तो आपकी समस्याओं को सुना गया, उसके बाद आप एग्जाम में बैठ पाए, वरना सीबीटी टू देने लायक भी आप लोग नहीं रहते। जो अभी आके नीचे कमेंट बॉक्स में धड़ाधड़ जो बोलेंगे ना कि तू आ गया, ये आ रहा है, तू ये कर रहा है, फलाना कर रहा है, ठिकाना कर रहा है। तो यदि सीबीटी वन में रिवाइज रिजल्ट नहीं होता ना तो तुम सीबीटी टू पास करके यहाँ पे नहीं आ पाते। ठीक है, तो तुम्हारे तुम्हारे जस्टिस दिलाने के लिए धरना दिया गया था ना, प्रोटेस्ट किया गया था ना, तुम्हारी मांगों को रखा गया था ना। तो जिनके साथ गलत हुआ है तो ट्विटर पर ट्वीट तो करेंगे, अपनी बातों को आरआरबी तक तो पहुंचाएंगे हम लोग कैसे भी करके। इसमें आप लोगों को समस्या क्या है? आप लोग अपना काम करिए, हम लोग अपना काम कर रहे हैं। हमारी बातों को हमें आरआरबी तक पहुंचाना है। जो लीगल प्रोसीजर है, हमने वहां पर इन्विजिलेटरों को अपनी बात रखी, उन्होंने कहा कि आपको बाहर जाके जो करना है वो करिए। क्लियरली है। अब जब हम बाहर आ गए तो जिस छात्र को जो समस्या होगी वो तो बताएगा ना। फाइनल डिसीजन आरआरबी का रहेगा, ये हम भी जानते हैं, ये सभी जानते हैं। लेकिन यदि हम प्रयास भी नहीं करेंगे तो ये गलत रहेगा। क्यों? क्योंकि हमने मेहनत की थी, हम मेहनत करके वहां तक गए थे और हमें मिसगाइड करके ये वाला काम किया गया। अब कुछ छात्र यहाँ पर ये भी कहेंगे, मैं बता दूं, कुछ छात्र यहाँ पर ये भी कहेंगे कि तुम बच्चे तो हो नहीं जो मिसगाइड हो गए हो। तुम सारी बातों का मैं आज जवाब दे दूं। कई छात्र ये कहेंगे कि तुम बच्चे तो थे नहीं जो तुम मिसगाइड हो गए। तो दोस्त, हम मिसगाइड नहीं हुए थे, हमें मिसगाइड किया गया था। ठीक है, हमें क्या किया गया था? मिसगाइड किया गया था। अंतर है दोनों चीजों में। आपके यहाँ पर आपके इन्विजिलेटर सही मिले, वो अलग चीज है। लेकिन हमारी लैब में हमारे जो इन्विजिलेटर हैं उन्होंने हमसे कहा कि तुम्हें ये काम करना है, मतलब तुम्हें रिटाइप नहीं करना है। क्लियर है? क्यों कहा इसकी बात मैंने आपको पहले भी बता दी है। आप लोगों का, कई लोगों का ये कहना आएगा कि सर शिफ्ट वन का रिशेड्यूल, शिफ्ट वन में दिक्कत आई थी तो उसका रिशेड्यूल करवा रहे हैं, शिफ्ट टू में कोई दिक्कत नहीं आई थी। दोस्तों, शिफ्ट टू में कोई दिक्कत नहीं आई थी, लेकिन शिफ्ट टू में जो मिसगाइड किया गया था उसकी वजह से दिक्कत आ गई है। क्योंकि वहां पर जो लैब में इन्विजिलेटर थे उनको ये वाली बात नहीं पता थी, और नहीं पता थी तो उन्हें मना कर देना चाहिए था कि हमें कुछ नहीं पता, जैसा आपके नोटिस में लिखा है आप वैसा करो। छात्र जब परेशान रहता है, कोई भी गलती नहीं करना चाहता, एक छोटी सी गलती से उसका जीवन खराब हो सकता है, तो वो हर चीज को बड़ी ही बारीकी से करता है कि हमसे कोई गलती ना हो जाए। और इसी कारण उसने इन्विजिलेटर से पूछा कि सर रिटाइप करना है या नहीं करना। तो इन्विजिलेटरों ने क्लियरली कहा है कि रिटाइप नहीं करना है। फर्स्ट शिफ्ट में रिटाइप नहीं हुआ तो सेकंड शिफ्ट में भी रिटाइप नहीं करना है। लेकिन अधिकतर बच्चे इस वाली बात को नहीं समझेंगे क्योंकि उनके साथ समस्या नहीं हुई। समझ रहे हो? जिसके साथ समस्या हुई है वही इस वाली बात को समझ सकते हैं। तो आप लोगों को बताने का मेरा कोई मकसद नहीं है, आप लोगों को जो करना है आप वो करिए।
जिसके साथ गलत हुआ है वो अपनी कंप्लेन को आरआरबी तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, चाहे कैसे भी करें। फाइनल डिसीजन आरआरबी का ही रहेगा, उसे रिशेड्यूल करवाना है या नहीं करवाना है, इस पे हमारा कोई वो नहीं रहेगा। हमें बस अपनी बातों को आरआरबी तक, हमारी समस्याओं को पहुंचाना है। यदि उसे लगता है कि हमारे साथ गलत हुआ है तो वो अपने आप रिशेड्यूल करवाएगा। क्लियर है? तो सभी छात्रों से निवेदन है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे कि आपकी समस्याओं को आगे तक पहुंचाया जा सके। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।